कवच के अंदर एक घमंडी आदमी, उसे उतार दो तो तुम क्या हो? जीनियस, करोड़पति, रोमियो, समाज सेवक। अपना कवच पहन लो, हो जाए दो हाथ। तुम अकेले नहीं जाओगे, तुम मुझे कवच तो पहनो, फिर देखते हैं। बुड्ढों पे हाथ उठाने से मुझे शर्म नहीं आती। कवच पहन। रुको जरा, सबर करो। A few moments later. जल्दी कवच पहनो। हाँ हाँ, पहनता हूं। अब आए ना लाइन पे।